दोस्तों आज हम एक कफ सिरप और तुलसी ड्रॉप के बारे में रिव्यू करेंगे। आपको बताएंगे ये ड्रॉप और कफ सिरप आपके लिए बेस्ट कैसे है। ये एक हर्बल सिरप है जो आपकी खांसी को दूर करता है, आपको फास्ट रिलीफ देता है। आप इस सिरप को ऑनलाइन इजीली बाय कर सकते हैं, आपको कुछ डिस्काउंट के साथ मिल जाएगा। ये एक हर्बल सिरप है। इन 5 प्रकार की जड़ी बूटियों को मिलाकर ये सिरप बनाया गया है, जिसमें किसी भी प्रकार का केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है जो आपके शरीर को नुकसान दे। ये सिरप आपके गले की खांसी को तेज़ी से दूर करता है, आपको फास्ट रिलीफ देता है। इस सिरप के साथ साथ आप तुलसी ड्रॉप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस ड्रॉप को 5 प्रकार की तुलसियों को मिलाकर बनाया गया है। इस ड्रॉप को बनाने में किसी भी प्रकार का केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है जो आपके शरीर को नुकसान पहुंचाए। आप इस ड्रॉप को गर्म पानी के साथ लेते हैं, ये आपकी खांसी को बलगम को जड़ से दूर करता है। अपनी खांसी को जड़ से ठीक करना चाहते हैं, आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, कुछ चीज़ों का परहेज करना चाहिए, जैसे कि आप चाय, दही, चावल, मैदे से बनी चीज़ें ना खाएं, ठंडा पानी ना पिएं, ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। केला, तेल, घी, दूध, चटपटी और मसाले वाली वस्तुएं और मीठी चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, ये आपके गले को नुकसान देंगे। यदि आप इन बातों को ध्यान में रखेंगे, परहेज करेंगे, आपकी खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी। यदि आप रोज़ गुनगुना पानी खाली पेट पीते हैं, इससे आपका गला साफ होगा और आपके गले की बलगम को दूर करेगा, आपको खांसी से मुक्ति मिलेगी। आप मेरे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें, आपको बेस्ट डिस्काउंट मिलेगा, आप इजीली बाय कर पाएंगे।